रुको, फ्रिज के अंदर तुम्हारी कंप्लेंट हो रही है। कंप्लेंट हमने क्या किया? हाँ, ये तो नाइंसाफी है। मई गलरा पर मुझे 3 दिन से सिर्फ देखा जा रहा है। मैं मुरझा रही हूँ, पर किसी को जल्दी नहीं लेती। मुझे सिर्फ मूड खराब होने पे याद करते हो। एक्सपायरी डेट का मजाक मत बनाओ। खाने को स्टोर करना आसान है, पर टाइम पे यूज करना जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी है। अगली इमरजेंसी मीटिंग का नोटिस सिर्फ सब्सक्राइबर्स को मिलेगा। सच सुनने की हिम्मत है तो सब्सक्राइब कर लो। जो सब्सक्राइब नहीं करेगा उसकी सब्जी जल्दी खराब होगी।